की एक्टिंग की बात करेंगे. द गर्ल हैज बीन प्रेजेंटेड, द फीमेल आई मीन, शी इज ओके. बट सर नथिंग स्पेशल इन द फिल्म, कुछ भी खास नहीं लगा आपको? आई फेल्ट देयर वुड बी अ लॉट स्पेशल व्हेन द फिल्म स्टार्टेड, बट एंड्स एज अ वेरी ऑर्डिनरी वन ऑफ दोज थ्रिलर्स ऑफ द 70s. Who's done this, who done that, and one camera was there, and this chip was here, and that thing was there, and you know, getting all the international, the people who rule the industry, thoda sa wo, that type, you know, Gulf se koi rule kar raha hai, koi wahan se finance kar raha hai, tried to put everything, the black, the dark side of the film industry, all that a woman has to undergo. How's the direction and all? Well presented. Well presented, definitely. And out of 5, how many stars for the film, sir? Maximum 2. 2 stars. Maximum 2. The lady is pretty. Okay. Lady is pretty. Lakshmi. Performances are not bad. But ultimately, when you see the main inspector who ends the picture, who's that who does in CID and all that? Yeah, he ultimately, you just don't know that he's the main hero of the picture. So, you don't know who's come out from there, and ultimately he's become the Amitabh Bachchan of the picture. He's not bad, definitely not bad. He's done a good job. But, and a little bit of Christianity. It bends, which is not bad, but then again, maybe down south it's very popular that way. That's thank you, sir. Thank you. आजकल के जमाने में इतनी अच्छी मूवीज आ रही है. वी हैव सच टैलेंटेड डायरेक्टर्स, एंड आफ्टर ऑल ऑफ दिस, इफ बॉलीवुड इज कमिंग अप विद दिस लेवल ऑफ मूवी, इट्स not like what the audience expects. So it's a bit disgraceful because the movie had such a good start, but then the ending was left us with absolutely nothing. So Raya Lakshmi has done a good job as an actress. She looks bold, she looks beautiful, but other than that, there's nothing much more to the movie. To go watch it, and it's not good to waste our money. We have heard that movie has a lot of exposure scenes also. So how was it? Yeah, the movie has lot of exposure scenes, and it's very bold. It's not a family film at all. It's been directed by a CBFC member and a president himself. So it wasn't expected ki movie ye level itna zyada explosive hogi, but wo kuch attractive nahi hai, wo kuch appealing nahi hai. So even in that way, I don't think the movie gets you to engage, and you know, you want to watch it. So we talk about the direction and also how is it? Direction is nice. Initially, the movie keeps you holding, but the end is just so messed up. You are left with absolutely nothing. So it's very average. How many stars would you like to give? I think 2, 2.5, yeah. Thank you so much. Roll? Roll? Okay, so कौन सी movie देखी? आज Julie 2 देखी. मतलब जितना expect किया था उतना तो अच्छा नहीं था. Direction could have been better, the production quality could have also been better. The actress ka performance acha tha, but direction thoda sa better ho sakta tha. Movie have a lot of exposure scenes, so how was it? Like, is it a vulgarity? It's not a family centric movie. Yeah, it's not a family centric movie. So, like, you cannot watch it with your family. Okay. So, if we talk about the songs and also, how was it? The music was nice but not great. So there's this difference between nice and great. So that wasn't it. How many stars would you like to give? 2. Thank you. Yeah. थोड़ा मरोड़ा गया है वेरिन. एक पार्ट के बाद यू विल बी फीलिंग लाइक कि यार बहुत स्ट्रेच कर रहे हैं इसको, यू नो, कंप्लीट सीधा एंडिंग नहीं दिखा रहे हैं. दे आर लाइक टेकिंग हियर एंड देयर फॉर यू एंड ऑल. सो या हाँ, बहुत बहुत थोड़ा ज़्यादा ही दिखाया है, बट या इन अ वेल मैनर्ड वे वेरिन. या ऑब्वियसली यूथ के लिए तो ठीक है, बट या चिल्ड्रन नहीं देख सकते, ऐसी मूवी है वेरिन. या बट द स्टोरी पार्ट, या दे कुड हैव अ लिटिल बिट मोर कॉन्सेंट्रेटेड ऑन इट, एंड दे कुड हैव डन इट अ लिटिल बिट मोर गुड. सो इफ यू टेक इन द कंपैरिजन ऑफ जूली 1 एंड जूली 2. सी ऑब्वियसली द थिंग इज जूली, मतलब वो मूवी देखने के बाद एक एक्सपेक्टेशन होता है कि व्यूअर्स के लिए कि उतना तो रीच हो, बट कंपेयर टू जूली एंड जूली 2, आई थिंक जूली वुड बी द बेस्ट पार्ट. बैकग्राउंड सॉन्ग्स की बात करें तो
सॉन्ग सर मतलब अपीलिंग जैसा नहीं बोल सकते बट या ओके काइंड ऑफ थिंग वेयर एन दे हैव अगेन जैसे ये एसेंशियल मूवीज होता है तो दे हैव टेकन इट सच अ वे कि दे अपीलिंग लगे बट या ओके काइंड ऑफ थिंग अगेन. हाउ मेनी स्टार्स वुड यू लाइक टू गिव आउट ऑफ 5? या आउट ऑफ 5 आई वुड डेफिनेटली गिव अराउंड 2.5 या 3. या दैट्स इट. थैंक यू सो मच. सारी आप क्वेश्चन पूछते जाओ बोलता जाऊँगा ठीक है सर. जूली 2 सर. जूली 2 लाइक जो जूली सीक्वल था इसका पहले मूवी का तो वैसे ही है. तो कंपेयर टू जूली इट इज़ थोड़ा स्ट्रेच किया गया है सर ऐसा बोल सकते हैं कि उसको थोड़ा स्ट्रेच किया गया है. वेर इन दे कुड हैव शोन इट इन अ बेटर वे वेर यू नो एक्सपेक्टेशन जब बढ़ जाता है क्योंकि प्रसून जोशी इज़ अ वेरी वेल राइटर एंड डिस्ट्रीब्यूशन का पहला निरानी का हो रहा है तो थोड़ा बहुत एक्सपेक्टेशन था. कंपेयर टू जूली जूली 2 वी कैन से कि एट पार नहीं है बट ओके ओके बोल सकते हैं. एग्जैक्टली बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल हुआ था एंड उसी के कारण यू नो एक्सपेक्टेशन थोड़ा बड़े भी थे बट ऐसे डायरेक्शन पार्ट बोला जाए तो दे कुड हैव शोन अ लिटिल बिट में स्ट्रेच किया गया है. वेर इन द एंडिंग जो बोलते हैं तो एक पार्ट के बाद आपको लगने लगता है कि यार बस होना चाहिए था. वेर इन दे कुड हैव एंडेड इन अ वेरी गुड वे. एंड रिगार्डिंग द एक्टिंग पार्ट की बात किया जाए कि राय लक्ष्मी हैज डन अ वेरी फैबुलस जॉब. वेर इन शी इज गिवन 100% ठीक है. एंड या वॉट एवर द डायरेक्टर वॉन्टेड फ्रॉम हर शी इज गिवन इट. एंड या स्टोरी को थोड़ा इफ डेफिनेटली डाउट है सर क्योंकि ऑब्वियसली यू नो पोस्टर से पता लगता है कि ये ज़्यादातर टारगेटेड ऑडियंस यूथ है ये वो तो फैमिली के साथ तो डेफिनेटली कोई देखना नहीं पसंद करेगा बट या कंपैरेटिवली हाँ ठीक है सर. आउट ऑफ 5 मोस्ट प्रोबब्ली 2.5 या 2 बट अगेन डिपेंड्स कि आपको लिटरली एक्ट्रेस ये वो पसंद है तो देखना चाहिए आपको कि 3 दे सकते हैं. थैंक यू. जूली 2 मूवी ठीक है मतलब कि क्या है समझ में मतलब कि मैं डिसअपॉइंटेड हूँ वैसे. जिस तरह से प्रोमो था प्रोमो काफ़ी 90s भी लग रहा था. जब मैंने फिल्म देखी तो यू नो एक एक्ट्रेस की कहानी बता रहे हैं एक ड्रामेटिक बहुत ड्रामेटिक भी है और यू नो आई डोंट नो कि आज के ज़माने में लोग ऐसी फिल्म देखना पसंद करते हैं नहीं करते आई एम नॉट श्योर बट मैंने देखा जिस तरह से I'm not happy about it कि जिस तरह से बनी है. काफ़ी कॉन्ट्रोवर्सी भी देखा जाता है प्रहलाद नीलानी प्रहलाद नीलानी जी को लेके इस मूवी में इन प्रमोशंस तो फिर क्या कुछ खरी उतरी है मूवी की या मुझे मुझे एक फर्स्ट मुझे समझ में नहीं कि इसमें एडल्ट वाला क्या था कि इसे ए सर्टिफिकेट दिया है फर्स्ट ऑफ ऑल. सेकेंड हाफ में आपको थोड़ा बहुत दिखता है कि बहुत एरोटिक बन जाता है बेट ऑफ थोड़े बहुत सीन्स में बट वरना ऐसा एडल्ट वाली चीज़ कोई है नहीं इसमें. I mean, it's very erotic kind of, but हाँ but ऐसा भी नहीं कि नहीं देख सकते मतलब I don't know. songs किस तरह के हैं? Songs की बात करें तो या कोई register होता नहीं है सब pop up करने के लिए होता है एक attention grab करने के लिए songs हैं जितने भी हैं मतलब more of a item song kind of तो वही है. मैं जूली 2 देख के आ रही हूँ. किस तरह की लगी तुम्हें मूवी? मूवी के बारे में तो क्या बात है इतनी बकवास और इतनी वाहियात मूवी मैंने आज तक देखी नहीं होगी. इतनी बकवास मूवी थी कुछ स्टोरी नहीं था कंटेंट नहीं था कुछ भी मतलब ये सिस्टमैटिक कुछ इस इतनी वाहियात मूवी मैंने आज तक देखी नहीं होगी. इतनी बकवास मूवी थी और मैं तो सबको यही सजेस्ट करूँगी कि प्लीज़ ये मूवी को बिल्कुल ना देखें. आपका पैसा वेस्ट है आपकी एनर्जी वेस्ट है आपका टाइम वेस्ट है आपका सब कुछ वेस्ट है तो बिल्कुल ये मूवी ना देखें. जूली 1 वॉज वेरी गुड मतलब अच्छा था उसे रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा मतलब बट कंपेयर देखा जाए तो जूली 2 इतनी बकवास मूवी है. इसे सिर्फ खींचा गया है स्ट्रेस किया गया एक्सपोजर इतने सारे हैं कि मतलब जिसकी ज़रूरत नहीं थी इतने सारे एक्सपोजर्स है तो मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं आई ये मूवी. एक्टिंग और डायरेक्शन बात करें तो डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन ठीक ठाक है काफ़ी अच्छी भी नहीं है एक मूवी की जैसे होनी चाहिए इतनी भी अच्छी नहीं है बट अच्छी है. और एक्टिंग की बात करें तो एक्टिंग में राय लक्ष्मी की एक्टिंग अच्छी थी और इवन आदित्य श्रीवास्तव की जो CID का रोल जो है एज अ अभिषेक और अभिजीत समथिंग तो उनकी एक्टिंग ठीक ठाक थी. सॉन्ग्स के बारे में सॉन्ग्स तो यार आइटम सॉन्ग्स वाले सॉन्ग्स थे. ये नहीं बोल सकती कि ये फ्यूचर में आप ये सॉन्ग को याद कर सकोगे एक बार सुन लिया बस हो गया कुछ ज़्यादा खास नहीं थे. आउट ऑफ 5 1.5. इंग्लिश में बोलो हिंदी में मूवी एकदम बकवास है. मैं तो रेटिंग उसको 1.5 का दूंगा
सुपर फ्लॉप जो मूवी होती है ना वैसी मूवी है, बहुत एक्सटेंड किया है, गाने वाने भी कुछ इतने अच्छे नहीं है, मूवी को और अच्छा बनाया जा सकता था, फैमिली के साथ भी नहीं देख सकते, फुल टाइम अडल्ट वॉच मूवी है, अच्छी मूवी नहीं है बिल्कुल भी। ऐसे मूवीज इन लोग को बैन करने चाहिए, क्यों इन लोग थिएटर में लगाते हैं सब मूवीज़, सही सही बात नहीं है, सब बंद करना चाहिए सब।